नमस्कार दोस्तों, आज हम बरसात में होने वाले सर्दी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। सर्दी एक ऐसी बीमारी है जिसे हो जाने पर नाक से पानी आना, छींके आना, नाक बंद होना और सिर भारीपन रहना आदि लक्षण हैं। आइए हम लोग कुछ होम्योपैथिक दवाई के द्वारा आज के इस बीमारी को हम लोग ठीक करने का प्रयास करें। पहली दवाई का नाम एकोनाइट नेप 30 पावर की दवा है, जिसे 1 ड्राम गोली में लेना है और 4 गोली 4 बार सेवन करना है। और दूसरी दवाई का नाम रस्टक्स 30 पावर की दवा है, जिसे 1 ड्राम गोली में लेना है और इसे भी 4 गोली 4 बार सेवन करना है। और तीसरी दवाई का नाम एलियम सेपा 30 पावर की दवा है, जिसे 1 ड्राम गोली में लेना है और इसे 4 गोली 4 बार सेवन करना है। लगातार